क्या सच में एक हाउस वाइफ कुछ भी नहीं करती? सुबह सबसे पहले उठना, जो बिखरा हुआ घर होता है, जो उल्टा पुल्टा सामान पूरे दिन में किया होता है लोगों ने, उसको समेटना और फिर घर को पहले ही जैसे कर देना तुम्हारे उठने से पहले, क्या ये आसान है? हर एक बंदे की पसंद का ख्याल रखना कि कौन सुबह में क्या खाता है, उसके लिए तैयार करना, अपने लिए सोचना भी नहीं, क्या ये आसान है? पूरे बिखरे हुए घर को संभालना, सबकी ज़रूरतों का ख्याल रखना, क्या कहाँ रखा है सब तुम ही से आके पूछेंगे, क्या ये आसान है? सबके लिए खाना बनाना और सबके बाद में खाना और कभी कभी भूखे भी रह जाना, क्या ये आसान है? दिन रात हफ्ते महीने बिना छुट्टी के काम करना, क्या ये आसान है? हाउसवाइफ ऑलराउंडर होती है, सबका ख्याल रखती है, सबको संभालती है, लेकिन उसको संभालने वाले कोई कोई मिलते हैं। मेरे हिसाब से एक हाउसवाइफ का काम दुनिया का सबसे मुश्किल काम होता है, क्योंकि उसमें हर रोज़ कोई ना कोई कमियां निकालने वाला होता है, फिर भी तुम्हें बिना रुके बिना थके वही काम रोज़ रोज़ करना है। तो फिर आगे से पूछे तो ये जवाब मत देना कि हाउसवाइफ है कुछ नहीं करती, ये देना कि एक हाउसवाइफ है सब कुछ करती है।